तो हेलो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने 1000 वाट का एम्पलीफायर बनाया था प्लाईवुड के कैबिनेट में। तो उसका आज टेस्टिंग वीडियो हम बना रहे हैं। तो चलिए वीडियो पर बने रहें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं कृपया सब्सक्राइब कर दें। ये है ब्लूटूथ ऑडियो रिसीवर, और ये मेरा एम्पलीफायर ऑन कर रहे हैं, और मेरा एम्पलीफायर ऑन हो चुका है और फैन भी रन। इसमें हमने लोड दे रखा है 1400 वाट का, 300 प्लस 300 प्लस 400 प्लस 400 वाट का। चलिए